एक छोटी सी प्यारी बिल्ली थी जिसका नाम था मिमी, और एक होशियार तोता था जिसका नाम था कोको। एक दिन मिमी चुपचाप किचन में घुसी। उसकी नजर दूध पर थी, लेकिन कोको ने देख लिया और जोर से बोला, मलिक मलिक। बिल्ली दूध चोरी कर रही है। मिमी घबरा गई और तेजी से भाग गई। मलिक ने दूध उठा लिया। अगली सुबह मिमी फिर आई, लेकिन इस बार कोको ने कहा, चोरी बोरी बात, अगर दूध चाहिए तो प्यार से मांगो। मिमी ने प्यार से म्याऊ किया। मालिक हंस पारा और उसे दूध दे दिया।